ਰਹੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਲੇ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਧੋਤੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾਂ ਪੇ ਲਗਾਈ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਸ ਨੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਦਾਰੂ ਪੀ ਕੇ ਲੜਾਈਆਂ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸਿਕੰਦਰ ਪੋਰਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦਾਰੂ ਪੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਲੜਾਈ ਕੀ ਹੋਈ ਅਰੇ ਦਾਰੂ ਪੀ ਕੇ ਕੋਈ ਲੜਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਦੁੱਧ ਪੀ ਕੇ ਲੜਾਈਆਂ ਹੋਤੀ ਹੈ ਦੁੱਧ ਆਦਮੀ ਪੀਤਾ ਹੈ ਉਸ ਮੇਂ ਜਾਨ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਮੁੱਕਾ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਤਾਂ ਉਲਟਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਹੀ ਗਲਤ ਲੱਗਦਾ ਆਪ ਇੱਧਰ ਮਾਰੇ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਮੇਂ ਯਾਰ ਬਾਜ ਭਾਈ ਪਾਣੀ ਕੀ ਬੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਅਭੀ ਮੈਂ ਨਾਲੇ ਮੇਂ ਗਿਰਾ ਪਾਣੀ ਥਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਨਾਲੇ ਮੇਂ ਗਿਰਨੇ ਕਾ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਕਿਆ ਜਬ ਤੱਕ ਨਾਲੇ ਮੇਂ ਨਾ ਗਿਰੋ ਦਾਰੂ ਕੀ ਬਦਬੂ ਨਹੀਂ ਜਾਤੀ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਗਿਰਨਾ ਪੜਦਾ ਹੈ ਗਈ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੀ ਇਤਨੀ ਗੰਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਕੀ ਉਸਨੇ ਬਿਨਾਂ ਲਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਕੇ ਬਾਹਰ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ੁਰੂ ਅਰਬਾਜ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਾਰੂ ਪੀਣੇ ਕਾ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਤਾ ਕੋਈ ਉਹ ਮਾਂ ਕੇ ਪੇਟ ਸੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਾਹਰ ਹੀ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਆਕੇ ਮੈਂ ਜਬ ਸੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਏ ਜਬ ਸੇ ਇੱਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਲਮ ਦੂੰਗਾ ਉਸਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸੇ ਮੇਂ ਇਤਨੀ ਦਾਰੂ ਪੀ ਲਈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਤਨੀ ਖਾਲੀ ਬੋਤਲਾਂ ਪੜੀਆਂ ਨਾ ਮੈਂ ਅਗਰ ਵਹੀ ਵੇਚ ਦੂੰ ਨਾ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਦਬੰਗ ਤੋਂ ਐਸੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਦੂੰ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਤਨੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ ਉੱਪਰ ਸੇ ਐਸੇ ਆਰਟਿਸਟ ਦੇ ਦੀਏ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਐਂਟਰੀ ਕਬ ਲੈਣੀ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦੋ ਮਿੰਟ ਚੁੱਪ ਰਹੋ ਦੇਖੋ ਅਰਚਨਾ ਜੀ ਆਈ ਐਮ ਸੋਰੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੀ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਚਾਰ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾਰੂ ਨਹੀਂ ਪੀ ਕੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੰਗ ਲੈਤੀ ਹੈ ਲੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਤ ਬੋਲੂੰ ਦਾਰੂ ਪੀਣੇ ਮੈਂ ਇਨਕੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ ਮੈਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ 10 ਪੈਗ ਵੀ ਪੀ ਕੇ ਬੈਠੇਗੀ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗਾ ਕਿਸੇ ਕੋ ਕਿ ਪੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਯਕੀਨ ਤੋ ਦੇਖ ਲਓ ਅਭੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ ਬੜਾ ਆਈ ਰਿਸਪੈਕਟ ਯੂਰ ਲਾਰਡ ਇਨ ਦਾ ਫਾਰਮ ਆਫ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਅੱਛਾ ਇਹ ਬੰਦੀ ਚਰਿੱਤਰ ਸੇ ਬੜੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਇੱਕ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਥਾ ਪਰਮੀਤ ਸੱਠੀ ਨਾਮ ਕਾ ਉਸਕੋ ਕਹਿਤੀ ਮੁਝੇ ਆਪਣੀ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਹੀਰੋਇਨ ਲੈ ਲੋ ਉਹ ਕਹਿਤਾ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ ਫਿਲਮ ਭਲੇ ਹੀ ਹੱਥ ਸੇ ਚਲੀ ਗਈ ਬੰਦੀ ਨੇ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਸ਼ੁਕਰ ਤਾਲੀ ਬੰਦੀ ਕੇ ਲੀਏ ਗਲਤ ਐਂਟਰੀਆਂ ਲੋਕ ਐਸੇ ਹੀ ਆਉਣਾ ਜਾਣਾ ਪੜੇਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਚਾਬੀ ਖਾ ਗਿਆ 3 ਸਾਲ ਤੱਕ ਚਾਬੀ ਇਸਕੇ ਪੇਟ ਮੇਂ ਰਹੀ ਡਾਕਟਰ ਕੇ ਪਾਸ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਚਾਬੀ ਨਿਕਾਲ ਦੋ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ 3 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਵਾਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਸੀ ਅਰਵਾਜ ਭਾਈ ਆਪਣੀ ਗਰਲਫ੍ਰੈਂਡ ਮੇਰੀ ਪਾਰੋ ਉਸਕੋ ਮੇਰੀ ਦਾਰੂ ਕੀ ਲੱਤ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੁਮ ਦਾਰੂ ਪੀ ਕੇ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤੇ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਬਿਨਾਂ ਦਾਰੂ ਕੇ ਮੈਂ ਕੌਣ ਸਾ ਸਲਮਾਨ ਖਾਨ ਲੱਗਦਾ ਹੂੰ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਸੇ ਮਿਲਨੇ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੇ ਦੂੰਗਾ ਮੈਨੇ ਦਾਰੂ ਪੀ ਹੈ ਦੇਵ ਬਾਬੂ ਕੋਥਾਈ ਛਿਲੇ ਤੁਮੀ ਕਹਾਂ ਥੇ ਤੁਮ ਮੈਂ ਕਬ ਸੇ ਦੀਆ ਜਲਾ ਕੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਥੀ ਤੁਮਹਾਰਾ 6 ਵਜੇ ਕੋਥਾਈ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਆਦਮੀ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਗਾਲੀ ਬੋਲੇ ਕੇ ਮੁੱਕਾ ਮਾਰੋ ਕਿਆ ਦੀਆ ਜਲਾ ਕੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਥੀ ਕਭੀ ਦੀਆ ਬੁਝਾ ਕੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਨਾ ਟਾਈਮ ਪੇ ਆਇਆ ਤੋ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਕੈਸੀ ਬਾਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪ ਕਹੀਂ ਆਜ ਆਪ ਫਿਰ ਸੇ ਪੀ ਕੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਆਏ ਨਹੀਂ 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 ਮੈਨੇ ਵੀ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਦਾਰੂ ਛੋੜੇ ਹੋਏ ਛੂਟ ਮਤਲਬ ਆਪ ਪੀ ਕਰ ਆਏ ਤਭੀ ਇਤਨੇ ਸਿੱਧੇ ਖੜੇ ਹਨ ਇਹ ਸਿੱਧੇ ਥੋੜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਆਦਮੀ ਲੜਖੜਾਤਾ ਹੈ ਪਾਗਲ ਗਈ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਆਪ ਐਕਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਔਰ ਸਭੀ ਜਾਣਦੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤਨੇ ਅੱਛੇ ਐਕਟਰ ਹੈ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਵਾਹ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਕੇ ਲਈ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਪਰਮਨੈਂਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹਤੀ ਚਲ ਚੁੱਪ ਰਹਿ ਦੇਖੀ ਦੇ ਬਾਬੂ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਏਂਗੇ ਹਾਂ ਪੀਏ ਤੋ ਹੰਗਾਮਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਬਲਵਾ ਥੋੜੀ ਸੀ ਜੋ ਪੀ ਲਈ ਹੈ ਸੰਜੀਵ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਏ ਵਿਫਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਏ ਆਪ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੋਈ ਹਾਂ ਬਾਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਡਾਕਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਡਾਲਾ ਚੋਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੈ ਰਾਈਮ ਵਾਈਮ ਕੇ ਚੱਕਰ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਪੜਦੇ ਜਿਸ ਆਦਮੀ ਕੋ ਕਰੋੜੋ ਰੁਪਏ ਫਸਾਓ ਵੋ ਰਾਈਮ ਕੇ ਚੱਕਰ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਸਿੱਧੀ ਬਾਤ ਬੋਲਤਾ ਹੈ ਵੋ ਸਮਝ ਗਏ ਹੇ ਭਗਵਾਨ ਤੁਮਨੇ ਮੇਰੀ ਕੱਲ ਕਸਮ ਖਾਈ ਥੀ ਕਿ ਫਿਰ ਕਭੀ ਦਾਰੂ ਨਹੀਂ ਪੀਓਗੇ ਔਰ ਅਗਰ ਪੀ ਤੋ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਉਂਗੀ ਤੋ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਸੀ ਦਾਰੂ ਕੇ ਸਾਥ ਖਾਣੇ ਕੋ ਕੁਛ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਚਖਣਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਹਮਨੇ ਕਸਮ ਖਾ ਲਈ ਪਰ ਕਸਮ ਖਾ ਲਈ ਤੋ ਤੁਮ ਮਰੀ ਤੋ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਸਮ ਝੂਠੀ ਸੀ ਕਿਆ ਤੁਮਨੇ ਮੇਰੀ ਝੂਠੀ ਕਸਮ ਖਾਈ ਹਾਂ ਤੋ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰਸੋ ਤੁਮਾਰੀ ਝੂਠੀ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾਈ ਸੀ ਤਬ ਤੋ ਨਹੀਂ ਭੜਕੀ ਤੁਮ ਦਾਰੂ ਪੀਦੇ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋ ਦਾਰੂ ਪੀਦੇ ਤੁਮ ਵੀ ਤੋ ਵੈਕਸੀਨ ਕਰਵਾਤੀ ਹੋ ਵੈਕਸੀਨ ਕਾ ਸ਼ਰਾਬ ਸੇ ਕਿਆ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਸ਼ੌਕ ਬੁਰੇ ਹੋਤੇ ਨਾ ਤੁਮ ਆਪਣੇ ਕਰ ਰਹੀ ਹੋ ਆਪਣੇ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਜਿਸ ਸੇ ਬਦਨਾਮੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੱਥ ਮੇਂ
एक बोतल होती है, इसलिए मेरे घर वाले मेरा हाथ तुम्हारे हाथों में नहीं देते। तो तेरे घर वाले अंधे हैं, बोतल एक हाथ में होती, दूसरा हाथ खाली उसमें तेरे। तू तो है भी इतनी सी, इकट्ठी करके ब्लाउज़ में डाल लो चाहे। देखिए देव बाबू, आप अगर शराब नहीं छोड़ेंगे मैं आपसे शादी नहीं कर सकती। मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, बस ये शराब छोड़ दीजिए। कुछ भी कर सकती हो? हाँ। दो लाइनें ऐसी बोलो कि सब हंस पड़े। तुम ही सुधरने वाले, जितना पीना है पियो, लेकिन एक बार कान खोल के सुन लो, तुम शराब नहीं छोड़ोगे मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊंगी। क्या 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 बोल रहे? तुम इतना प्यार करते हो मुझसे? नहीं, तुम चली जाओगी, तुम्हारी याद आएगी। क्या तुम मुझसे प्यार नहीं करते? अरे करता हूँ प्यार मैं तुमसे, अभी मैं कितना बताऊँ तुम्हें कैसे प्यार करता हूँ मैं। ये नाक खोल के जब पूछते थे तुमसे प्यार नहीं करते, करता हूँ मैं प्यार तुमसे। बाहर मेरे को पुलिस वाले ने पूछ लिया, मेरे को कहते हैं आधी रात को कहाँ जा रहे हो। मैंने कहा शराब पीने के क्या क्या नुकसान होते हैं उसका लेक्चर सुनने जा रहा हूँ। मेरे को कहता आधी रात को कौन लेक्चर देता है, मैं कहा मेरी बीवी। इतनी पुरानी जोक, इस टाइम पे जो आता है लपेट दी जा, ये मत देख क्या नया क्या पुराना है। एक बार एक शराबी का एक्सीडेंट हो गया, वो सड़क पे गिरा पड़ा कुत्ते ही रहा। एक आदमी अब भागा भागा, कहते इसके मुंह में पानी डालो। एक बुढ़िया आई, कहती इसके मुंह में शराब डालो। एक बंदा आया, कहते इसके घर पे फोन करो। बुढ़िया कहती इसके मुंह में शराब डालो। एक बंदा कहते इसको अस्पताल लेके चलो। शराबी खड़ा हो गया, कहते चलो कुत्तों की तरह बकवास करी जा रहे हो, कोई बुढ़िया की भी तो सुन लो। एक बार पता क्या, एक शराबी आदमी होता है, उसकी बीवी उसकी शराब से तंग आ गई, उसको छोड़ के चली जाती है, उसके बच्चों को भी ले जाती है, उसका बॉस उसको नौकरी से भी निकाल देता है। शराबी को गुस्सा आता है, घर जाता है, एक बोतल पकड़ता है, कहता बाहर निकल जा तेरी वजह से मेरी बीवी चली गई। दूसरी बोतल पकड़ता है, कहता बाहर चली जा तेरी वजह से मेरे बच्चे चले गए। तीसरी बोतल फेंकता है, कहता बाहर निकल जा तेरी वजह से मेरी नौकरी चली गई। चौथी बोतल पकड़ता है, वो भरी हुई, कहता तू रहने दे, तेरा कोई कसूर नहीं, तू साइड पे जा। देखिए देव बाबू, आपको मुझे और दारू में से दोनों में से किसी एक को छोड़ना ही पड़ेगा। देख अभी तो मैंने दारू पी है, तो आज तो तेरे को मैं छोड़ने वाला नहीं, कल देखी जाएगी। देखिए अर्चना जी, ये दारू पी पी के ना इसका दिमाग खराब हो गया है। तो इनका कौन सा सही, आधी रात को शराबी के मुंह लग रहे अपने घर क्यों नहीं जाते? इसका इलाज बाद में होगा, आप थोड़ी सी तारीफ कर दे तो हम भी घर चले। हेलो हेलो, यस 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 यस, शर्मा जी की यहाँ से बोल रहा हूँ। या लाइफ प्लान करते हैं हम लोग लोगों की। जी जी हाँ, आ जाइए, आपकी लाइफ प्लान कर देंगे हम लोग, नो प्रॉब्लम। लाइफ में प्लानिंग बड़ी ज़रूरी है। मैंने आज प्लानिंग की है कि मैं श्वेता तिवारी के साथ एक्ट करूँगा और वो मेरी सेक्रेटरी बनेगी, ये मेरी आज की प्लानिंग है। आज तुम्हारे साथ श्वेता तिवारी नहीं बल्कि मैं हूँ। ओह माय गॉड, मेरी प्लानिंग खराब हो गई आज की। बल्कि मैं तो कहता हूँ चैनल के पैसे भी खराब हुए। आपको तो पता है अर्चना जी कितनी टैलेंटेड पार्टनर है मेरी। हाँ। एक लाइन भी नहीं भूलती थी अरबाज भाई, एक लाइन भी नहीं। मैं तो बल्कि ये कहता हूँ कि जब ये पहले एपिसोड में आई थी पूरे सीजन की लाइनें याद करके आई थी। बकवास बंद करो, ये बताओ। यही लाइन थी, ये एक लाइन थी अरबाज भाई। ये मेरी पुरानी पार्टनर है, सोहेल भाई की बड़ी फेवरेट थी। अक्सर ही सोहेल भाई की वैन के बाहर मिलती थी। नहीं लेकिन आज मैंने देखा अरबाज भाई की वैन के आगे भी खड़ी थी, तो इससे क्या मतलब निकलता है, हो ना हो इसका वेंटी वाले के साथ चक्कर है। What rubbish, excuse me. मैं यहाँ अपनी बेइज्जती करवाने नहीं आई हूँ, okay? मैं अपनी शादी प्लान करवाने आई हूँ। अच्छा? तो मेरे लिए कोई अच्छा सा लड़का ढूंढो, सुदेश लहरी जैसा। सुदेश लहरी जैसा, वाह, ताकि शादी के बाद तुम्हारी जोड़ी कहीं पे भी जाए तुम्हारी तारीफ हो। बिल्कुल। देखो मेरे पास एक से बढ़ के एक लड़के, लेकिन मैं मुबीन को बुलाना चाहूंगा क्योंकि एक तो मेरा पार्टनर है, दूसरा टीवी पे भी आ जाएगा, थोड़ा एंजॉय भी कर लेगा। मुबीन मेरे असलम भाई, बावा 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 बावा, मेरे छोटे छोटे बच्चे बावा, नन्हे नन्हे बच्चे बावा, छोटा बेटा राजू बैठता दुकान के बाजू, खाता है काजू बावा। ओह माय गॉड, ये कौन है? इसको आगे करो बेटा, इतने साल हो गए तुम्हें करते। ये मेरा नया पार्टनर मुबीन, वेरी टैलेंटेड मैन। वाओ वेरी गुड। मुबीन तुमको मिमिक्री के अलावा कुछ और आता है? ये क्या मतलब तेरा, मिमिक्री करना कोई आम बात नहीं है, बड़ा मुश्किल काम। एक करके दिखा,
ए धरती मेरी माँ। तो इसमें क्या मुश्किल है, मैं भी कर ए धरती मेरी माँ। तो फिर ये करके दिखा। मैं मानसी से प्यार करता हूँ पिताजी। मैं मानसी से प्यार करता हूँ पिताजी। वाह, दिल कर रहा है गर्दन उतार दूं तेरी। इतनी अच्छी मिमिक्री की है तुम्हें। देखो लड़का बहुत टैलेंटेड है, इसके साथ शादी कर लो मैं कह रहा हूँ। अरे ऐसे कैसे कर लूं, पता तो चले लड़का करता क्या है। मैडम आज आप आई हैं तो इस एक्ट में मिमिक्री कर रहा हूँ, वैसे कपिल भाई के एक्ट में खड़े रहने का मेरा बहुत बड़ा कारोबार है। अरे फिर तो हमारी कुंडली बिल्कुल मिलती है, लेकिन आप शादी क्यों करना चाहते हैं? बहुत दुख भरी कहानी है बाबा। मेरा नारियल पानी का धंधा था। मेरे को अच्छे नारियल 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 दिखता था। एक दिन मेरी बीवी मेरे बाजू में सो रही थी बाबा, उसका खोपड़ी मेरे को नारियल जीता लगा बाबा, मैंने उसको छीन लिया बाबा। बाबा 16 साल हो गए, नारियल को देख के भी डर लगता है बाबा, मुझसे शादी कर लो। नहीं, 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 मैं नारियल पानी बेचने वाले से शादी नहीं कर सकती। अच्छा तो फिर किससे करेगी तू? अंबानी से करूंगी, टाटा से करूंगी। अच्छा टाटा से करेगी, नमक बेचने वाले से शादी कर सकती है, नारियल बेचने वाले से नहीं कर सकती। बुलाओ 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 बुलाओ, है तुम्हारे पास जवाब इस सड़े हुए बेहुदा जोक का? कोई बताओ, अरे बताओ, कर ले से शादी। मैं तो कह रहा हूँ तुम लोग शादी कर लो, उसके बाद तुम्हारे बच्चे भी मैं प्लान कर दूंगा। बच्चे को कैसे प्लान कर सकते हैं बाबा? बच्चे प्लान होते हैं, प्लान क्यों नहीं होते? अगर बच्चे नहीं प्लान हो तो फिर ऐसे बच्चे हो जाते हैं। ओह माय गॉड, बाबा ये बताओ ये कौन सा शहर है जिसका मुंह गांव जैसा है? ऐसे बच्चे ना घर में झगड़ा हो ना इसकी वजह से पैदा होते हैं। इसको अपने माँ बाप के बीच में सुला लो ना, लगता ही नहीं है बच्चा माँ बाप के साथ सो रहा है, ऐसा लगता है बाप के साथ दो बच्चे सो रहे हैं। ऐसे बच्चे को बीच में ले डालो, सुबह माँ इधर गिरी होती है बाप उधर गिरा होता है, और ये अकेले बीच में टांगे ऐसे करके, बीच में 20 लीटर सुसु माँ बाप तैर रहे होते हैं। ऐसे बच्चे को तो माँ बाप प्यार भी नहीं करते, कहीं गोद में ना आके बैठ जाए, हट। ऐसे बच्चे होते हैं या फिर ऐसे बच्चे। अरे ये शक्ल तो जानी पहचानी सी लग रही है। तुझे तो जानी पहचानी लगेगी, तेरी जान जो निकाली थी इसने। ये ऐसे बच्चे बड़े कमीने होते हैं, ये शक्ल से बच्चे लगते हैं, काम इनका कोई नहीं बच्चों वाला होता। ये बच्चे जो होते हैं इनका फेस बेबी फेस होता है, लेकिन कुछ समय बाद इनके फेस जैसे बेबी अलग अलग जगह हो रहे होते हैं। ये बड़े गंदे बच्चे होते हैं, ऐसे गंदे बच्चे। बाबा मेरे को लगता है ऐसे बच्चे नंगे पैदा होते हैं। ओहो सारे बच्चे नंगे पैदा होते हैं। आपकी बात ठीक है, लेकिन मेरे को एक बात समझ में नहीं आती, ये सारे बच्चे की डिलीवरी उसी टाइम क्यों होती है जब ये नहाने जाते हैं? ना कपड़ा पहना ना तौलिया पहना। एक बात बताइए आपको कैसा बच्चा प्लान करवाना है? हमको बिल्कुल सलमान खान जैसा बच्चा चाहिए बाबा। मुंह तेरा सुधीर जैसा बच्चा सलमान खान जैसा चाहिए? थप्पड़ मारूंगा तेरे में। अरे नहीं नहीं, इनके कहने का मतलब था कि इन्हें हैंडसम बच्चा चाहिए, लेकिन एक बात बताइए बच्चे जब पैदा होते तो वो रोते क्यों हैं? देखिए मैडम सिंपल सी बात है, आप किसी घर में 9 महीने रहे हो, बिना नोटिस दिए आपको की लात मार के बाहर निकाल दे तो आपको तो गुस्सा आएगा। तो सेम फीलिंग बच्चों की होती है, वो गुस्सा नहीं कर सकते इसलिए रो देते हैं। वेरी सिंपल, वेरी सिंपल। एक और बात, बच्चे जो बार बार सुसु पॉटी करते हैं और डायपर गंदा करते हैं, इसकी भी प्लानिंग हो सकती है? मतलब टाइम टू टाइम करे ऐसा कुछ? इसकी को प्लानिंग नहीं हो सकती, इसकी एक मीटिंग हो सकती है। अब बच्चे के साथ बैठ के बात करें कि बच्चा होगा अपने घर पे होगा अपनी औकात में रहे, या फिर आप सीधा 6 साल का बच्चा प्लान करें। बाबा इतना बड़ा बच्चा कैसे प्लान होगा? बच्चा प्लान करने में कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन पैदा करने में प्रॉब्लम आएगी। उसको पैदा करने के लिए कम से कम रजीव मेहरा टाइप मम्मी लगेगी। और मैं तो कहता हूँ मेरी बात सुनो, आप आजकल जाहिल जैसे बच्चे पैदा हो रहे हैं ना, अनपढ़ बच्चे, मैं तो कहता हूँ आप पढ़े लिखा बच्चा प्लान करें। एक सेकंड, पैदा होने के पहले कैसे बच्चा पढ़ लिख सकता है? क्यों नहीं पढ़ सकता हमें बताइए। देखिए आपको सुबह क्या करना है, 1 चम्मच पानी के साथ ABC घोल के पीनी है, और शाम को हिंदी का का खा हाथ में डाल के चाटना है। बाबा अरे बच्चा अंदर कैसे पड़ेगा बाबा? क्या बात कर रहे तुम, बच्चा अंदर कैसे पड़ेगा? अरे यार आजकल पैदा होते बच्चों को चश्मे लगे होते हैं, आपने देखा ना कभी जब बच्चा पैदा होता है ऐसे क्यों करता है? इसलिए करता है, वो चश्मा लगा होता है उसको। लेकिन आपने तो बच्चे की प्लानिंग कर दी जी, हनीमून की तो प्लानिंग की नहीं। सारी प्लानिंग हो चुकी, शादी हनीमून बच्चे की प्लानिंग हो चुकी, आपका 32,000 रुपए बिल बना है, आप बाहर सब जमा करवा दें। 32,000? बाबा अभी बच्चे नहीं हुए, शादी नहीं हुई, हनीमून नहीं हुआ, 32,000? देखिए ये इंडिया है, यहाँ पे जो प्लानिंग एक बार हो गई हो गई, यहाँ पे कागजों पे ज्यादा प्लानिंग होती है, जैसे मैंने आपकी कर दी है, जैसे इन लोगों ने प्लानिंग करके रखी हुई है कि किसको जिताना है।
अच्छा तो आप जितना मर्जी अच्छा कर लो कुछ नहीं होने वाला, चुपचाप घर के निकलो यहां से। तो आप कह रहे इन्होंने प्लानिंग कर ली कि ये हमें कितने नंबर्स देंगे? बिल्कुल, इन्होंने प्लानिंग कर ली हुई है। इसलिए यहीं पे खत्म करो। शुक्रिया, थैंक यू। मैं पानी पूरी वाला, मैं पूरी कैसे बेचूं, कल से पानी नहीं है आला, मैं हूँ पानी पूरी वाला। अर्चना जी, मैंने ये इमली की दुकान खोली है लड़कियों के कॉलेज के सामने, पानी पूरी भी बेचता हूँ, मैं भी किसको बता रहा हूँ। आप तो आई थी ना कल मेरी दुकान पे इमली खाने, इमली को देख के इनके मुंह में इतना पानी आ गया, बाढ़ आई दो भैया डूब गए। मेरे को ना पानी पूरी के बिजनेस में क्या, जब पानी नहीं आता ना तो बेचोगे कैसे, पूरी कैसे बेचोगे पानी। लेकिन ये नहीं कि मतलब हम लोग पानी स्पेयर रखते हैं थोड़ा थोड़ा कभी कभी। मेरे को तो दुकान खोलने की इतनी जल्दी रहती, कभी कभी मुंह धोके भी नहीं आता हूं मैं। अर्चना जी, मैंने दो तरह की पानी पूरी रखी है, एक सफेद पानी वाली पानी पूरी, एक लाल पानी वाली। जैसे ये सफेद पानी है, आप अगर चाहेंगी तो मैं इसमें आपको खिलाऊंगा। अगर आपका दिल नहीं करे तो ये रहा मेरा जादू टोना, जो और किसी से नहीं होना, मैंने ये देखा लाल पानी। वाओ, जादू हो गया। अब बात करते मेरे दोस्त पिंकू की। पिंकू भी आया था मेरी दुकान से इमली खाने, जैसे ही पिंकू ने इमली खाई, इमली के दांत कट्टे हो गए। ये तो कुछ नहीं, पिंकू की बड़ी बड़ी रोचक कहानी है। एक बार पिंकू और इसके दोस्त गाड़ी लेके जा रहे थे, जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े, गाड़ी में तेल खत्म, गाड़ी लॉक। पिंकू कहता बाहर कैसे निकले, सभी दोस्तों ने दिमाग लगाया। एक दोस्त कहता हम लोग इंजन के रास्ते से निकल जाते हैं, दूसरा कहता है इंजन गर्म है पिंकू, हम लोग लाल हो जाएंगे, हम लोग ऐसा करते डिक्की के रास्ते से निकल जाते हैं। पिंकू ने लगाया दिमाग, कहता जो भी करना है जल्दी करो, बारिश आने वाली है, गाड़ी की छत भी नहीं है। मेरे पिताजी दूसरी शादी करना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले वो मेरी शादी कर रहे हैं, क्योंकि अगर उन्होंने मेरी शादी नहीं की तो लोग क्या क्या कहेंगे कि कवारे बेटे होते हुए दूसरी शादी कर ली। इसलिए वो पहले मेरी कर रहे हैं फिर अपनी। पर प्रॉब्लम पता क्या है, जब तक लड़का सेट नहीं होता है लड़की शादी नहीं करती है, तो इसलिए मैं सेट होना चाहता हूँ किसी के साथ, इसलिए मैंने इमली की दुकान खोली। आपको तो पता है लड़कियों कॉलेज के सामने इमली की दुकान खोलो, लड़कियां तो आती बड़ी, इमली खाने आएंगी फंस के जाएंगी। हेलो पापा, पता है आपके लिए एक सरप्राइज है, आपने मुझे प्रॉमिस किया था ना मैं अगर पास हो जाऊंगी तो आप मुझे 5,000 रुपये देंगे। यस व्हाट, मैंने आपके 5,000 रुपये बचा लिए। यस पापा, ओके बाय। ओ इमली वाले, हाँ जी, 10 रुपये की इमली दो। 10 रुपये की इमली नहीं आती, छोटा रिचार्ज ज्यादा कर दूं। छोटा रिचार्ज, मैं किसे बात करूंगी? वही जिसकी वजह से इमली खाने आई है। बकवास मत करो, जल्दी से इमली दो, मिश्रा सर का लेक्चर शुरू हो जाएगा। किसका? मिश्रू का। वो मिश्रू, वो उसका लेक्चर, किसके लेक्चर की टेंशन ले रही हो? तुम जानते हो उन्हें? मिश्रू को? मैं उसके बाप पिश्रू को भी जानता हूँ। मिश्रू तो मेरा बचपन का लंगोटिया दुश्मन है साला। एक बार उसके बाप के लंगोट पे मैंने खींच के मुक्का मार दिया। क्या? हाँ, उसका बाप कहता है मेरे को जल्दी जल्दी हॉस्पिटल ले जाओ। हम लोग हॉस्पिटल निकल गए, फिर डॉक्टर मेरे पे पता नहीं क्यों भड़क गया, कहते सालो अकेले लंगोट का क्या करूं, बीच में बुड्ढा तो डाल के लाओ। तुम ना पागल हो पागल, तेरा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? मैं कोई आम इमली वाला नहीं, बड़े बड़े लोग मेरी दुकान से इमली लेके जाते हैं। दारा सिंह मेरी दुकान से इमली लेके जाते थे, पता है? दारा सिंह? हाँ, तभी तो उनके इतना अच्छा बेबी हुआ है। तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि इमली खाने से बच्चे होते हैं? इमली खाने से बच्चे होते हैं और बर्गर खाने से होते बच्चे। ये सामने, इधर आ, ये सामने वाली आंटी नहीं है, ये जो सामने फ्लैट में रहती है, ये आंटी मेरी दुकान से इमली लेके जाती थी, इतनी इमली खाई ना इसने मेरी दुकान से, रोज इतनी भर भर की इमली खाती थी। फिर क्या हुआ, लड़का या लड़की? 9 किलो आम पापड़ हुआ उसके। पागल हो पागल, मैं जा रही हूँ। तेरी माँ का मोहनलाल चिक्की वाले को पागल बोलती तू? मोहनलाल कच्ची में तेरा मुंह भर के ऐसे उड़ा कर ठप पकड़ के मारूंगा ना तेरे को, समझ में नहीं आ रहा किधर जा रही तू? तेरे पन्ना लाल कौन है? कौन पन्ना लाल? व्हाट द हेल इज दिस पन्ना लाल? पन्ना लाल, ओह माय गॉड। एक तो ना साला ये मास्टर की होने का ये बड़ा नुकसान है, कोई भी दुकान खुल जाती है। 3 साल पहले तो मैंने एक बैंक खोल दिया था,
उसके चक्कर में 2 साल जेल में रहा, फिर बाहर आया, फिर मैंने एक हलवाई की दुकान खोल ली। देखो तुम ना पागल हो पागल, मैं जा रही हूँ, गेटिंग लेट। ये कहाँ जा रही है तुम? ऐसे नहीं जा सकती तुम। जाने से पहले तुम्हें मेरे एक सवाल का जवाब देना होगा। सवाल का जवाब? यस। पता था यही पूछेगा तू। आगरा का ड्रेस क्या है? वहाँ अर्चना के लिए बेड बुक है, साथ में तेरा भी। You know what? मैंने तेरा श्वेता का पिछला पूरा सीजन देखा है। ओके? Oh my God, तो तुम हमारी फैन हो? ऐसे नहीं जाने दूंगा फिर मैं तुम्हें। कुछ खिला पिला के भेजूंगा मैं तुमको। सुनो, क्या खाओगी? खाओगी क्या बताओ, तुम्हारे लिए हर चीज हाजिर है। क्या खाओगी? क्या खिलाओगी? चिली ग्रेनेड, भुने हुए खंजर, तलवार के पकौड़े, बोलो क्या खाओगी? वही हाजिर है। वो सब तो मैं खा लूंगी, तुम क्या खाओगे? लिपस्टिक के पकौड़े, आईलैश के पोहे या बिंदी की जलेबियाँ? पागल तो नहीं? बिंदी की जलेबियाँ कौन सी होती है? अच्छा, हाँ, तलवार के पकौड़े तो जो मैंने कई बार खाए हैं, भुने हुए खंजर भी। ये कौन सा, तू वही से आई है तू भी? अच्छा, पागल क्या लगा? सिर्फ तू ही है जो आगरा से आया है? अब आएगा मजा। आप कहते थे ना मेरे को पागलपन पसंद है, मैं तो पागल पहले से था, एक और पागली आ गई वहां से। अब बताओ कैसा लगा पागलपन? सबसे पहले कॉमेडी सर्कस के दर्शकों के लिए उनका अभिवादन करता हूं। शुक्रिया सतीश शाह। मैंने कहा था ना एक बार मूछें हटा के देखो, देखना क्या पर्सनैलिटी निकलती है। पहले मैं जब आ रहा था मेरे को लगा अर्चना बैठी हुई, फिर मैंने कहा अर्चना तो आएगी नहीं क्योंकि उन्होंने तो अभी बयान दिया था मैं कॉमेडी सर्कस छोड़ दिया है। छोड़ दिया है। पर देखो हर कोई कृष्णा की तरह कोऑपरेटिव नहीं होता। कि चलो अपना कमिटमेंट करके खुद अपने आप की सुन ले, खैर मैं देखो क्या लेना देना। सुनील भाई फिल्म कब शुरू कर रहे हैं? अगर यहाँ से मौका तो मिले। नहीं मैंने उसी हिसाब से डेट्स देनी ना इनको। अच्छा। बड़े चलाक है सोहेल भाई। मैंने कहा सोहेल भाई डेट्स का क्या करना है? कहते जब जाएगा ना विपुल से अपनी डेट्स लेने, मेरी भी ले आना। मैंने कहा भाई मैं फिल्म की बात कर रहा हूँ। कहते 4 सीजन करता हूँ, पैसे तो बनाऊ पहले फिल्म के लिए। मेरे को बना रहे सोहेल भाई 4 सीजन करके, 4 लाख में कहाँ बनती फिल्म। श्रुति एक बात बताऊ, आज तुम्हारी बड़ी वैल्यू पड़ने वाली है। आज मैंने खोला म्यूजियम और म्यूजियम में तो लोग टिकट खर्च के पुरानी चीजें देखने आते हैं। आज मेरे पास वो कस्टमर आ जाए। जूते उतारूं क्या? उतार लो, कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी। हेलो, मैं हिस्ट्री की स्टूडेंट हूँ। हिस्ट्री की स्टूडेंट है, म्यूजियम देखने आए आप? जी हाँ, मेरा एक प्रोजेक्ट है और मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए। ओके ओके, किस तरह की इन्फॉर्मेशन? आपको पहले फॉर्म भरना पड़ेगा। फॉर्म मेरे पास है नहीं, आप ऐसे ही बता दे, मैं नोट कर लेता हूँ। ये पेन देना जरा। नाम क्या है आपका? जनरल इन्फॉर्मेशन, नाम क्या है आपका? सुमोना। ओके दैट्स नाइस। करती क्या है आप? सीरियल में काम करती हूँ। सीरियल में? बड़े अच्छे लगते हैं। हैं? बड़े अच्छे लगते हैं। ये तुम्हें देख के तो नहीं रखा उन्होंने सीरियल का नाम? ये 50 ग्राम का मुंह, 2.5 किलो के होंठ रखे ऊपर। जस्ट किडिंग। व्हाई आर यू किडिंग? ज्यादा मत बोलो, उसी सीरियल की वजह से आज यहाँ कॉमेडी सर्कस में मुझे चांस मिला है। अच्छा, उसी सीरियल की वजह से? तो पहले कभी कॉमेडी की आपने? कॉमेडी ऑफ कोर्स, घर में तो कॉमेडी का ही माहौल है। अच्छा, जॉनी लीवर के फ्लैट में रहती हो? कैसी फिजूल की बातें कर रहे हो? फिजूल? अच्छा मेरी बातें फिजूल की हैं? खुद जो तुम लोग लड़कियां करती हो फिजूल की बातें। घर पे खुला पजामा पहन के ना कॉटन का उर्द की दाल बना रही होती है और ट्विटर पे स्टेटस डालेंगी एंजॉयिंग हॉलीडेज इन हांगकांग। इसी बात पे छोटा सा पिंकू जोक। पिंकू जोक? डॉक्टर पिंकू से मेरी इधर वाली उंगली खराब है। डॉक्टर क्या हुआ? पिंकू जब भी इसको कान में डालता हूँ मेरे को सुनाई देना बंद हो जाता है। बोलो पिंकू जोक। ए शट अप। क्या? अपनी जोक्स वगैरह बंद करो, मुझे म्यूजियम दिखाओ। म्यूजियम देखिए, आप क्या देखना चाहती हैं? ये देखिए सब पुरानी पुरानी चीजें हैं, बड़ी बड़ी पुरानी मशहूर चीजें, ये देखिए। अच्छा ठीक है, ये हारमोनियम किसका है? ये हारमोनियम स्वर्गीय श्री हिटलर जी का हारमोनियम है। हिटलर जी? लेकिन उसे तो बजाना ही नहीं आता था, तभी तो देख गया हमें। यहाँ कैसे आया? ये मेरे दादाजी लेके आए थे हिटलर के पास से। Really? हाँ। वो नहीं जानते थे? मेरे दादाजी के हिटलर के साथ बड़े क्लोज रिलेशन थे, इतने क्लोज थे कि मेरे दादा को सिर्फ 1 फीट से गोली मारी उन्होंने। So sad, but don't be sad. शहीद भी वही होते जिनमें कोई खासियत होती। खासियत तो उनमें बड़ी थी,
वो मेरे बाप का भी बाप था, ऐसा बंदा था वो। अरे खासियत मतलब स्पेशलिटी? स्पेशलिटी हाँ, वो अंगूठा बड़ा अच्छा चूसते थे। इसमें कौन सी नई बात है, सभी चूसते हैं। नहीं नहीं, वो दूसरों का चूस जाते थे। अच्छा देखो मुझे हिस्ट्री के बारे में कुछ रिसर्च करनी है, तो अकबर के जमाने का कुछ है सामान? अकबर के जमाने का, ये देखिए अकबर के जमाने की सिगरेट। हाथ तो खाली है। वो तो पी गया ना वो अकबर। उसको किसी ने बताया था कि सिगरेट पीनी सेहत के लिए हानिकारक होती है, तो वो पी गया फटाफट। हाँ राइट। लेकिन वो मरे कैसे? मरे इसी सिगरेट की वजह से। हाँ इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ सिगरेट इज वेरी बैड फॉर हेल्थ। हाँ नहीं, सिगरेट हेल्थ के लिए तो बुरी है, लेकिन जलती हुई सिगरेट सिलेंडर पे बुझाओ तो पूरे मोहल्ले के लिए बुरी है। कैसे उनके साथ हुआ? अच्छा छोड़ो, ये बताओ मुगल के जमाने की कोई हथियार वगैरह है? मुगल के जमाने के, ये देखो फिर, हुमायूं की तलवार। हुमायूं स्वयं ये तलवार लेके मेरे परदादा को मारने के लिए भागा था। क्यों? क्योंकि मेरे परदादा ने गलती से उसकी बहन की तारीफ कर दी थी। तारीफ करने से थोड़ी ना कोई तलवार लेके पीछे भागता है। किसी की नहाती हुई बहन की तारीफ कर तो मारेगा ही ना वो। मेरा मेरा परदादा बेचारा घर से सूट बूट में गया था, वापिस च्यवनप्राश के डिब्बे में आया। भगवान, तुम्हारे पास दिखाने के लिए कोई भी पुरानी चीज नहीं है ना? ये क्यों नहीं पुरानी चीज मेरे पास? तेरा क्या दिमाग? ये देख, ऐसी चीज दिखाता ना दिमाग खराब करके रहूंगा। ये देख फोन, ये हस्कर है बे, ये ग्राहम बेल के फोन से भी पहले का फोन है। इम्पॉसिबल, ग्राहम बेल ने सबसे पहले फोन ही बनाया था, मोबाइल नहीं। बनाया था ना उसने, जब फोन बनाया, फोन बना के वो बाथरूम गया, वापिस आया तो उसी फोन पे दो मिस कॉल थी इसी मोबाइल से। What? कौन सा मोबाइल है ये? ये रजनीकांत का मोबाइल। What a joke! तुम्हें पास ऐतिहासिक की कोई भी चीज नहीं है? ये क्या बात कर रही है, ऐतिहासिक चीज वो क्या है? अर्चना जी? नहीं नहीं, वो बताएंगी, इनको वही दिखाऊंगा फिर। हुमायूं वाली घड़ी दिखाना, हुमायूं वाली घड़ी। हाँ, दिखा दिखा। तो ये कह जा रहे कि छोटे से मुंह वाली चिट्ठी। ये देख हुमायूं के जमाने की घड़ी। इसमें तो सुई नहीं है। तेरे को टाइम देखना क्या कपड़े सिलने, मारूंगा तेरे एक में। सुई नहीं इसमें। तू कुछ ऐसी बातें करती है। एक बात बता, तू हिस्ट्री पढ़ी कितने साल हो गए पढ़ते तेरे को? 15 साल हो गए। 15 साल हो गए। ये बताओ चंगेज खान कहाँ पैदा हुआ था? अरे चंगेज खान पता नहीं। पता नहीं अपने माँ बाप के घर में? इतना भी नहीं पता। Stupid lady. अच्छा ओके ओके, लिमिट लिमिट। अच्छा बता अकबर कहाँ पैदा हुआ था? अपने माँ बाप के घर में। माँ बाप के घर में? मुगलिया नर्सिंग होम में पैदा हुआ था वो। जब वो पैदा हुआ नर्स ने कहा बा मुलायजा होशियार खबरदार, मुगलिया सल्तनत के फरमरदा। इतनी देर में अकबर खुद ही कहता हट जा आ गया हूँ मैं। बहुत हो गई, मैंने भी हिस्ट्री पढ़ी। ओके तूने हिस्ट्री पढ़ी है, बड़ी हिस्ट्री नॉलेज है तेरे को। अच्छा एक बार बता, चार्ली चैपलिन और हिटलर में क्या समानता थी बता? नहीं पता, दोनों फॉरेन से थे, तेरे को कुछ भी नहीं पता। मैं ना बहुत गलत जगह आ गई हूँ। मेरे को भी यही लग रहा है, तू डेली शो भी कर, तू गलत जगह ही आई है। जी हाँ मैं वही करने जा रही हूँ। अर्चना जी अब तक जो भी किया उसके हिसाब से मार्क्स दे दो प्लीज। एक सेकंड, ऐसे मार्क्स दे दो। वो जमाने गए जब हम कैसे भी एंड कर देते थे, अब सिर्फ पंच पे एंड होएगा। एक जनता के लिए पेश किया है गर्मा गर्म पिंकू जो। एक बार पिंकू डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर जा कहते डॉक्टर मेरे को अजीब अजीब सपने आते हैं, मेरे सपने में बंदर फुटबॉल खेलते हैं। डॉक्टर कहता है ये ले दवाई रात तक ठीक हो जाएंगे। कदर नहीं मैं कल खाऊंगा क्योंकि आज उनका फाइनल है। थैंक यू। और अब इस पिंकू जोक के बाद एक छोटा सा आपके लिए नजराना, जो मेरे दादाजी स्वयं जाके अकबर बादशाह से उनकी फोटो लेके आए थे। ये देखिए बादशाह अकबर। ओ हेलो। ए नहीं नहीं, एक्चुअली क्या है बादशाह अकबर जल्दी में आ गए, तो शेव करके नहीं आए अभी। अभी देख अभी बादशाह अकबर शेव करके आएंगे। बादशाह अकबर शो चल रहा है, शेव करके आए। ओह माय गॉड, क्यों क्यों, व्हाई व्हाई यू इंटरफेयरिंग इन माय म्यूजिक? जस्ट ऐसे बोल रहा था मैं, वैसे डॉक्टर हूं बेसिकली, पर मेरे को फौजियों के गाने बड़े अच्छे लगते हैं, यू नो डॉक्टर इज ए। ओह माय गॉड, मैं तो जादूगर बन गया। एक हो गया। एक हो गया। बेसिकली माई सेल्फ डॉक्टर टोनी पुछ पुछ वाला। मैंने बड़े बड़े जानवरों की इलाज किए, लेकिन यू नो समटाइम्स कभी कभी आप पेशेंट ऐसा केस फंस जाता है, इवन आई डोंट रिमेम्बर कि हाउ टू हैंडल इट। जस्ट अभी कल रात टुमारो इवनिंग मैंने एक चिंटी का ऑपरेशन किया, मैंने चिंटी पूरी खोल दी।
It was surgical operation, you know. अब चीटी पूरी खोल दी, बाद में मेरे को समझ ना है इसको पैक कैसे करना है. मैंने इधर उधर देखा, कोई नहीं देख रहा था. मैंने ऐसे मसल के ना ऐसे टेबल पे लगा दी. किसी को कान खबर नहीं हुई लाश गई किधर. जानवरों की पुलिस भी आई थी. पता ही नहीं चला क्योंकि उनका इंस्पेक्टर था जिराफ. उसकी साले की गर्दन इससे नीचे आती ही नहीं थी. ओ गॉड टेंशन. डॉक्टर पूछ-पूछ वाला आप ही है? जी डॉक्टर पूछ-पूछ वाला मैं ही हूँ. अब ये पीजी उतनी देर ठंडा. What? ये तो खून है. नहीं खून नहीं है, ये वाइन है. बड़ी अच्छी कंपनी की. देखिए कंपनी का नाम भी लिखा है, मदन लाल ए पॉजिटिव. पीजिए आप. मुझे नहीं पीना. yes. देखिए मेरी बेबी का इलाज कर दीजिए प्लीज. मेरा बेबी कितना कमजोर हो गया. हाँ क्या हुआ? मेरे बेबी को अगर कुछ हो गया ना तो मैं जीते जी मर जाऊंगी. ओह माय गॉड, कितना प्यार है आपका. क्या रिलेशन में क्या लगता है? व्हाट रिलेशन क्या है इनका आपके साथ? मेरा बेबी है. बेबी? यस. कैसे कुत्ते जैसा बेबी हो आपका. एक्सक्यूज मी. यस बेबी मतलब मेरा पेट है. आप इसका प्लीज इलाज कीजिए ना. मैं जस्ट चेक मी आउट. ऐसे लग रहा है जैसे ना बेबी के खून में माँ के दूध की कमी है. व्हाट इसकी माँ की? आपको नहीं पता तो आप क्यों इंटरफेयर कर रही हैं? लाइए दिखाइए. इसमें कॉइन किसने डाल दिए? What is this? What rubbish? ये मेरा पेट है, डॉगी है. कोई पिगी बैग नहीं है. पिगी बैग नहीं है. वैसे है तो मजेदार है. वैसे इसे नहा के इससे पीठ भी पहुंच सकते हैं आप. चावल जैसा रखा. हाँ क्या है? क्या है? पागल हो गया तू? What do you mean? पागल हो गया? ऐसे कभी किसी कुत्ते को ट्रीट करते हैं क्या? पहले कभी इलाज नहीं किया कुत्ते का? ए मैडम मेरी बात सुने. बड़े बड़े सेलिब्रिटीज के कुत्ते आते हैं मेरे पास इलाज के लिए, ऐसी बात नहीं है. अच्छा हाँ. कौन से सेलिब्रिटी का कुत्ता है आपके पास? कौन से ऐसी? अभी कल ही शत्रु जी का डॉगी आया था मेरे पास. मेरे कहते यार इसको ठीक करो, इसकी प्रॉब्लम बड़ी, इसको गुस्सा बड़ा आता है. मैंने उसका चेकअप किया, मैंने कहा ये ठीक हो ही नहीं सकता. नथिंग एट ऑल. क्यों? पता क्या, आप अपने कुत्ते के सामने ऐसे करियो खामोश हा? उसको तो गुस्सा आएगा ही. What? अच्छा जब सांप आएगा ना इलाज करवाने तब समझ में. ए हेलो मैडम, सांप वाम का इलाज नहीं करता मैं. बड़े मतलब भी होते हैं वो लोग. सांप किसी के सगे नहीं. मैंने एक सांप को बुखार की दवाई दी, मैंने कहा निकाल 100 रुपया. यूं करके पता मेरे को क्या कहता? कहता 50-50 के दो दूंगा, 100 का 1 ही दूं. मैंने कहा भाई दे, अगर पेमेंट नहीं देनी तो मत दे. यूं डरा के रहा. उल्टा मैंने 40 रुपए का दूध पिला के भेजा उसको. लेकिन मेरा बेबी ऐसे नहीं बिहेव करेगा, प्लीज इसका इलाज कर दीजिए. मैं करता हूँ इसके. एक सेकंड, इसने खाया क्या था? वन सेकंड. क्या ऐसे कुत्ते बताते नहीं सच सच? ये बैठा हुआ इनको बता बेटा क्या खाया था. तक सुनता भी नहीं है. क्या खाया था बे? अपने बाप के घर में नहीं बैठ रही यूं करके. सच बोलेगा ये, अभी सच बोलेगा. मेरे कुत्ते सच नहीं बोलते, मेरे पास सच बुलवाने वाली मशीन है. क्या खाया था तूने बताओ, मम्मा के सामने बताओ. बॉल खाया इसने. फिर कहते कुत्ते बीमार है. दिखाओ इधर बॉल, तुम्हारी मम्मा को दे रहा हूँ, हैंड ओवर कर रहा हूँ, इनसे ले लेना ठीक है. सिर्फ बॉल ही खाई थी क्या, और कुछ खाया था? एक सेकंड इसको पकड़ देते. बेबी मेरी बेबी. और क्या खाया था बताओ बताओ बताओ, सच सच बताओ, नहीं तो खून पी जाऊंगा. खरबूजा खाया देगा. दो जादू ठीक ठाक हो जाए ना आदमी की लाइफ बन जाती है. ये लो खरबूजा. देखिए ऐसा करना पड़ेगा, आपके कुत्ते को ना इंजेक्शन देना पड़ेगा. एक सेकंड, मैंने बड़े कुत्तों का इलाज किया है, मत करो. वन सेकंड, इसको इंजेक्शन देना पड़ेगा मेरे को. कुत्ते में थोड़ी कमजोरी आ गई है बॉल बॉल खा के. इसको मैं इंजेक्शन देता हूँ जी का. ओके इधर आइए, ये लगाइए इसको. लगाइए इसको. डॉक्टर तो आप लगाइए. नहीं मेरे को कुत्ते से बड़े डर लगता है, मैं नहीं लगाता हूँ. आप लगाइए. अरे लेकिन आपको इतने छोटे से जानवर से डर लगता है? ए मैडम छोटे छोटे जानवर से मैं डरता? मैंने बड़े बड़े जानवर से देखी है. मैंने एक बार सांप पकड़ लिया, ऐसे सांप, मैंने सांप को सीधा कर दिया था. पता है सांप मेरे हाथ में आया, मैंने कहा तू क्या है? मैंने ऐसे पकड़ा सांप को, ऐसे पकड़ के ना ऐसे मैंने यूं कर दिया सांप को. फिर मैंने तो एक बार हाथी का मैं पकड़ के मार दिया था. एक हाथी आया बड़ा बिगड़ा हुआ हाथी था. मैंने कहा ए मेरी बात सुन बे, ये तेरी जान गिरी इधर नहीं चलेगी. समझ में आएगा नहीं? मैंने मैं खड़ा खड़ा गाड़ दूंगा रेत में. फिर क्या, उसने मेरा आइडिया चोरी कर लिया. मेरे अभी तक कानों में से रेत निकलती कभी कभी. होता है सब फिजूल की बातें छोड़ो, बेबी का इलाज करो. बेबी का इलाज मैं करता हूँ. देखिए बेबी का ऑपरेशन करना पड़ेगा. मैं ऑपरेशन थिएटर में लेके जाता हूँ, आप इधर आइए.
राम से थोड़ा ब्लॉकिंग का ध्यान रखा करें, अभी इधर रहे। एक सेकंड, इसकी बुकलेट कहाँ है, खुलता कैसे? अरे खुलता कुत्ता कभी, आप नहीं पता, आप टेंशन नहीं ले, आप इधर बैठिए घुटने कोटे दिखाइए, उधर बैठिए आइए, थोड़ा इंजॉय कराए ऑडियंस को, बैठिए मैं आ रहा हूँ ऑपरेशन करके, क्या हो रहा है आपको? मेरी बेबी को जल्दी से ठीक कर दो। ओह माय गॉड, आई एम सॉरी। व्हाट? नो, ये क्या कर दिया तुमने? क्या हो गया? मैंने कहा आई एम सॉरी, मेरे को समझ नहीं आ रहा इसको हुआ क्या है। अब एक काम करें, आप एक काम करें, देखिए आप एक काम करें, आप किसी अच्छे से डॉक्टर दिखाएं, पता करके आएं उसको हुआ क्या, बाद में मेरे को दिखाना, मैं दवाई दे दूंगा, इसमें क्या प्रॉब्लम है? पागल हो पागल, तुम्हें तुमसे कोई इलाज नहीं करवाना। बेबी कम लेट्स गो। कुत्तों का इलाज, ये लड़कियां मेरे को समझ में नहीं आता कुत्ते से प्यार क्यों करती हैं, इतना प्यार है, ये तो कुछ नहीं है। यूरोप में आप चले जाओ, वहां पे लेडीज इतना कुत्तों से प्यार करती हैं, कसम से उनको सुलाती बड़ा प्यार से है। फ्रोडो सो जाओ ना प्लीज, मुझे भी नींद नहीं आ रही है। और बाहर से कोई आदमी निकलता है उसको गलत फहमी हो जाती है, यार अपने पति से इतना प्यार करती है। वो बाहर खड़ा सोच रहा था यार काश मैं इसका पति होता, अंदर उसका पति खड़ा सोच रहा था काश मैं कुत्ता ही होता। मैडम का कुत्ता भी आया था मेरे पास इलाज के लिए, अर्चना मैडम का, कहती इसको समझाओ मेरे साथ बड़ा फ्रैंक होता है, मेरी चीजें उठा के खा जाता है। मैंने कहा हो जाएगा ठीक, पहले उसकी चीजें उठा के खानी बंद करवा। होता है ना। अरे डॉक्टर साहब, इमरजेंसी है। क्या हुआ? हमारी भैंसिन की तबीयत खराब हो गई, बड़ा परेशान करती है, ना खाती है ना पीती है, अब खाएगी नहीं तो हम दो दो बार दूध कैसे निकालेंगे? What? You snatching her milk two times in a day? का? दो बार दूध निकालती उसका? तेरे को शर्म नहीं आती? लेडीज हो गए, लेडीज के साथ ऐसे बिहेव करते हैं? अरे साहब ऐसी बात ना है। क्या है? हम तो इसका दूध बेचते हैं, बहुत फायदे हैं इसके दूध में। क्या फायदे हैं दूध के? इधर आया तो छमिया देखे तेरा का भाई फायदे। ओह माय गॉड, वाज ए फैंटास्टिक भैंस। इसके दूध के क्या, इसके पनीर बनता है इसके दूध से? का साहब बनता है ना, और जब बहुत ज्यादा खुश हो जाती ना तो एकदम डायरेक्ट पनीर देती है। अच्छा सीधा पनीर देती है, कभी इसे शिमला मिर्च खिला के मेरे को पनीर चिल्ली खिलाओ ना। कैसा पागल वाली बात है कि आपने? दोबारा बोलो, शांति में बोला करो, धीरे धीरे हो जाता है। दोबारा बोलो, क्या कहा आपने? आप कैसी पागल वाली बात कर रहे? मैंने सुने हुए सारे डायलॉग, उनको भी सुनाओ। बोलो क्या पागल वाली बात कर रहे हो? ऐसे नहीं करो। क्या पागल लगते रहे, कैसी बातें कर रहे हो? अच्छा मैंने पागल वाली बात कही चीज चली, और तूने जो डायरेक्ट पनीर वाली बात कही वो कौन सा आइंस्टाइन के लेवल की बात करी थी तूने? अच्छा ये सब छोड़ो, हमारी भैंसिन को ठीक करो ना। व्हाट हैपेंड टू हिम? इसके हुआ क्या? इधर आजा बेटा, क्या हुआ इसको? अरे ये गाढ़ा दूध नहीं देती है, तो इसको मैदा खिलाओ आप। मैदा? हाँ मैंने देखा, पानी में घोलो तो गाढ़ा हो जाता है। अरे मेरा मतलब वो नहीं, ये ना झाग वाला दूध नहीं देती। झाग वाला तो सबसे बेस्ट, दो चम्मच बड़े बड़े भर के मिलाओ इसको। डिटर्जेंट किया इसकी झाग ने जादू कर दिया, पानी में रह के भी ये कम गले, तेरा कपड़े धोए। आप मिलाओ, झाग वाला दूध तो आएगा आएगा, प्लस जब ये पिछले रास्ते से एक नंबर करेगी उसमें आप कपड़े धो सकते हैं। oh God! क्योंकि गर्म पानी तो आएगा, गीजर इनबिल्ट है। तो उससे फायदे बड़े थे। एची! What rubbish! तेरी भैंस पोटी कर रही है। अरे डॉक्टर साहब क्या बोल रहे हो, ये पोटी नहीं गोबर है, गोबर, ये ना बहुत ही गुनी है, गुणकारी होता है ये। हाँ गुणकारी होता है ये गोबर, गोबर बड़ा गुणकारी। तो नाश्ते में एक चम्मच खा लिया करो कॉफी के साथ, पागल औरत। क्या अपना पागल हो पागल, मुझे नहीं इलाज करवाना आपसे, जा रही हूँ मैं। ओ मुझे घर छोड़ दो। मैं तेरी भैंस का डैडी नहीं, मैं तेरे को क्यों घर छोड़ गया? अरे मुझे कहा अपना एड्रेस याद रहता है, ये लो पर्ची, इसमें एड्रेस लिखा है। आगरा। बेड नंबर 21, वार्ड नंबर 9, सरकारी पागल खाना आगरा। तू 9 नंबर में रहती है? कभी मिली नहीं, 8 नंबर में तो मैं रहता हूँ। नहीं बचाना मेरे को, चल मेरे को छोड़। ये 7 नंबर, 1 नंबर बेड खिड़की के पास वाला। अर्चना जी आप कहती ना मेरा पागल बड़ा बड़ा पसंद है, मैं दूसरी पागल लेके आया हूँ। ऑडियंस को मेरा अनुरोध है कि मेरे लिए जोरदार तालियां बजाए। आपको सबसे पहले माहौल चेंज करके दिखाऊंगा, ये आप देख रहे काले रंग का रुमाल जो है
ये देखिए, मतलब ये तो कुछ नहीं, खैर मैं मेन काम करता हूँ। मेरा नाम है हकीम कीमती लाल, हमारा खानदानी दवा खाना है, हमारा बहुत सदियों से पुराना दवा खाना चलता आ रहा है। मतलब हमारी दवाइयाँ इतनी पसंद करते हैं, कुछ मरीजों को तो इतनी पसंद आई, एक ने तो दवाई खानी शुरू की, उसके बाद में उसे छोड़ ही नहीं पाया। दवाई छुड़वाने के लिए फिर हमने उसको शराब लगवाई। तो हमारे जो दर्शक आए हैं उनका मैं सबसे पहले स्वागत करना चाहता हूँ। इस लाइक जादू ये हमारे दर्शक जो इतने सालों से हमारे देखते आ रहे हैं, ये तो बताया नहीं था टिश्यू पेपर चलाने पे नीचे गर्म हो जाएगा बे। ये हमारे दर्शकों के लिए मैं एक तोहफा उनका स्वागत करना चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया बनवारी लाल हकीम, उनका शाही दवाखाना यही है ना? तो आपको क्या लग रहा है मैं बोतलों में लड्डू भर भर के भेज रहा हूँ? यही है हकीम बनवारी लाल का शाही दवाखाना, सदियों पुराना। सदियों पुराना? जी सदियों पुराना, मतलब हमारा दवाखाना उस टाइम पे चल रहा है जब सैनिक सिर्फ गालियों और हाथों से लड़ा करते थे। मेरे जो सुपर ग्रैंडफादर थे उन्होंने इस दवाखाने के लिए बड़ी मेहनत की, उन्होंने 3 साल लगातार जंगलों में जाके बड़ी बड़ी जड़ी बूटियों की खोज की है। वाह, तो क्या खोजा उन्होंने? कुछ नहीं, उल्टा 10 लोगों ने मिलकर 6 महीने बाद दादाजी को खोजा। दादाजी तो मिले नहीं। एक चिट्ठी मिली जंगल में पड़ी हुई, उसमें लिखा था कि भालू का दूध पीने की कोशिश करोगे तो जिंदा नहीं बचोगे। क्या? जी मेरे जो चाचा जी वो तो बहुत बड़े हकीम थे, उन्होंने अंग्रेजों के टाइम पे बड़ी बड़ी बीमारियां ठीक की उन्होंने। Really? तो अब कहाँ है? वो पिछले साल छींक आई मर गए। छींक से कैसे कोई मर सकता? नहीं, वो साथ में एप्पल भी काट रहे थे ना, तो हाथ में छुरा था, छींक आई, ऐसे छुरा लगा, इधर से छुरा निकल गया उनके। तो लेकिन जो मेरे चाचा जी के भाई थे ना, ये इन्होंने मतलब बड़ा योगदान दिया है। ये तो मतलब ऐसे थे, इनकी दवाइयों से बड़े बड़े अंग्रेज हिंदी बोलना सीख गए। एक मिनट, दवाइयों से हिंदी बोलना सीखे, ऐसे कैसे हो सकता है? देखिए उस टाइम पे अंग्रेज दवाई लेने आते थे, 5 साल 6 साल 10 साल आते रहे, तो उनके साथ बातें बातें करके सीखे, दवाई से तो कुछ खार फस नहीं पड़ा। पर ये इतने जबरदस्त हकीम थे, क्या बताऊं आपको, इनके जैसा हकीम कोई आज तक पैदा नहीं हुआ। लेकिन पुलिस को कौन समझाए, पुलिस नहीं मानती, लाठीचार्ज में मारे गए। लाठीचार्ज? अंग्रेजों की लाठीचार्ज? लेकिन देश के लिए मरना तो बहुत गर्व की बात होती है। नहीं, देश के लिए नहीं मरे, उसकी बीवी को, अंग्रेज की बीवी को गलत दवाई दे दी थी। उसके बेबी होने वाला था, पता नहीं कौन सी गोलियां दी थी, खरगोश हो गया। हमें क्या, आप उसकी बात छोड़ो, ये जो खैर आप छोड़ो, आप बताइए आपको क्या प्रॉब्लम है? क्या है ना, मैं बहुत आलसी हूँ, सुबह सुबह मुझसे उठा नहीं जाता। अच्छा अच्छा, तो आप मुझे कोई दवाई दे दीजिए ताकि मैं जल्दी से उठ जाऊँ। जल्दी से उठने की दवाई नहीं है मेरे पास, एक मेरे पास चीज है, ये है मेरे पास मुर्गे वाला अलार्म क्लॉक, ये आप लगाइए, सुबह आपको जगाएगा, 2 बार ये बजेगा, अगर आप उठ गए ठीक है, नहीं तो ये कंबल में घुस जाता है। That is kind, शरारती मुर्गा अलार्म। क्या बकवास है ये सब? अच्छा छोड़िए, ये बताइए आपके पास खांसी की कोई दवा है? हाँ, मेरी दादी को ना बहुत खांसी आती है। आप एक काम करें, दादी की एज क्या है? यही कुछ 80। अच्छा हाँ, एक काम करें आप एक ना, अरे इतना हकीम हूँ, हकीम से क्या शर्माना। एक लहसुन की कड़ी आती है, लहसुन का पता है? लहसुन क्या होता है? लहसुन नहीं पता? जिंजर। जिंजर तो अदरक होता है। अदरक नहीं बाबा, वो जो लहसुन नहीं होता है, ऐसे छील के खाते हैं जिसको। आप तो केला दिखा रहे हैं, केला। केला नहीं बाबा, केला तो बड़ा होता है ना, वो छोटा होता है, जैसे केला छीलते हैं उसको भी ऐसे छीलते हैं, छोटा सा केला होता है, कितने सारे केले यूं इकट्ठे रहते हैं, तो उसकी आपको कड़ी खिलानी है। तो उससे खांसी चली जाएगी? खांसी नहीं जाएगी उससे, उसको जुलाब लग जाएंगे, हफ्ते में 8-10 बार जाएगी वो एक दिन में। तो उसका खांसी से क्या लेना देना? खांसी से कोई लेना देना, मैंने कब कहा? खांसी से कोई लेना देना नहीं, लेकिन क्या है कि जब 1 घंटे में 8-10 बार जुलाब जाएंगी तो खांसी से उनका ध्यान हट जाएगा, इस तरह की दवाई है। Shut up! तुम्हारे पास खांसी की कोई दवाई नहीं है ना, इसीलिए मेरी दादी आज तक ठीक नहीं हो पाई। कौन सी आपकी दादी? मेरे को वैसे, अरे मेरी दादी रामगढ़ वाली दादी, पिछले 5 साल से हर रोज आपके पास 50 रुपए की दवाई लेती है और आज तक 1 रुपए का फायदा भी नहीं हुआ। 1 रुपए का फायदा नहीं हुआ? एक काम करें, उसको बोले कल से 50 की बजाय 40 रुपए की दवाई ले, अगर 10 रुपए का फायदा नहीं हो तो मेरा नाम बदल देना। मुझे आपकी दवाई खाने से कोई दवाई नहीं लेनी। जा फिर जाके चेंज करके मर के आओ। ये जो हमारी ऑडियंस है जिन्होंने इतने साल हमें प्यार दिया, हमारे जजेस, मैं आपका दूध अभिषेक करना चाहता हूँ। ये है मेरे पास गिलास भर के दूध, अंडरस्टैंड?
देख रही है अर्चना जी, आपको मैं दे दूंगा इसके बाद, जादू करने के बाद। ओके थैंक यू। ये दूध मैंने डाला इसमें। और कुछ नहीं, ये दूध गया इसके अंदर और ये गया। दैट वाज माय अनदर टैलेंट। हमारा बनवारी लाल कहाँ है? बनवारी लाल तो कब के मर गए? हाय इतनी जल्दी? नहीं वो कहाँ जल्दी, आप ही लेट है माता जी आप। वो कौन है? ये मैं उनका पड़पोता श्री कीमती लाल। अरे हाय बड़ा सोना मुंडा है, हॉट हॉट हकीम। ऐसी बात नहीं है बुढ़िया, आप भी बड़ी गंदी लग रही हो। ए बुढ़िया प्रॉब्लम क्या है तेरे को ये बता। हाय मेरी रीढ़ की हड्डी ना टेढ़ी हो गई है। तो देखो बुढ़िया ये इस उम्र में सिद्धि नहीं होगी, ये ऐसी रहेगी। एक काम करो, एक धागा लो, एक सिरा यहाँ पे बांधो, एक पैर पे अपना धनुष बना लो, पोते पोते खिल्ला करेंगे। क्या करे तुम्हें रीढ़ की सिद्धि करके? तेरे को प्रॉब्लम क्या बता, नहीं तो निकल यहाँ से। प्रॉब्लम क्या बताओ? अरे हमको खुजली बहुत होती है। खुजली होती है तो ये ले, ये दवाई ले, इसको दिन में दो बार लेना है ठीक है। इसे खुजली चली जाएगी? खुजली नहीं, तेरे नाखून लंबे होएगे, आराम से बैठ के खुजाती रहना बुढ़िया। चल पैसे दे और निकल यहाँ से। हाय कितने पैसे? 800 रुपया। हाय 800? तेरे बाप ने तो मुझे एक पैसा नहीं लिया कभी। तो तब तू भी तो जवान थी बुढ़िया, तेरे में बचा गया है। चल निकल यहाँ से। ओए बुढ़िया किसे कहते हो, जवान तो हम अब भी हैं। ओह माय गॉड तुम तो जवान निकली, वाह व्हाट इज मैजिक, वाह क्या? ए तुम कैसे जवान निकली? तुमको क्या लगा कि सिर्फ तुम ही दो कैरेक्टर्स कर सकते हो? इसको पहले अच्छी तरह से लगा लो, इतना एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है। हाँ अरे तुम तो जवान निकली, अरे तुम तो जवान निकली, तेरे से यही नहीं लग रहा? अरे वाह तुम तो जवान निकली। तुमको क्या लगा सिर्फ तुम ही दो कैरेक्टर्स कर सकते हो? एक सेकंड, ये इसका टूथब्रश बन गया तुम्हें। अरे वाह तुम तो जवान निकली। तो तुमको क्या लगा सिर्फ तुम ही हो जो दो दो कैरेक्टर्स कर सकते हो? नहीं ऐसी बात नहीं, मैं तो कहता हूँ एक ही कैरेक्टर करो चाहे, लेकिन अच्छा करो। जैसे अर्चना पिछले 4 साल से एक ही कैरेक्टर कर रही जज का, सही तरह से निभा रही ना। अर्चना के लिए जोरदार तालियां। अब आप अपना वही कैरेक्टर निभाएं और हमें दे जो देना है।